मैं हूँ लड़कियों की गाड़ी और है किसी में दम जो हमसे मुकाबला कर सके। अच्छा ऐसा है तो देखते हैं आज किस में कितना है दम। अरे हाँ देख ही लेते हैं, तुमसे डरता कौन है। तो जितने भी लड़के इस वीडियो को देख रहे हैं वो लाइक और सब्सक्राइब करो, नहीं तो इन लड़कियों के सामने हमारी इज्जत का सवाल है। और लड़कियां भी तुम इस वीडियो को शेयर करो। मैं मजबूत ज्यादा और फैंसी कम होता हूँ। मैं तो तुमसे उल्टा मजबूत कम फैंसी ज्यादा होती हूँ। मैं तो ज्यादातर ब्लैक और सिल्वर कलर में होता हूँ। मैं तो पिंक और क्रीम कलर की होती हूँ। वैसे अगर आप लड़के हो तो कमेंट फायर वाला इमोजी भेजो, और अगर आप लड़के हो तो कमेंट हार्ट वाला इमोजी भेजो।